क्या वजह है इसके पीछे कौन है यह क्या इंसाफ है आप लोग जानिए हिंदुस्तान में पहली बार पूरे हिंदुस्तान में पहली बार हमारे मजाजिद में अजान देने वाले मोजम साहब को और हमारे तमाम लोगों को नमाज पढ़ाने वाले इमाम साहब को पहली बार हिंदुस्तान में हमने तनखा दिया किसी ने दिया कभी, कभी देखा हमने तारीख में किसी के पास मत नहीं था डरपोक लोग थे यही कांग्रेस हमारे से पहले 50 साल हुकूमत किया क्या उन्होंने दिया गौर कीजिए उस दिन भी तेलंगाना के लिए मैं अकेला ही चला था जानी बे मंजिल मगर लोग आते गए कारवा जुड़ता गया एक साबित हुआ उन दिनों जब तेलंगाना का जद्दोजहद मैं कर रहा था मैं साफ कह रहा था कि अल्लाह के घर में देर है लेकिन अंधेर नहीं है और अल्लाह का करम हुआ अल्लाह का करम हुआ तेलंगाना हासिल हुआ एक बार भी हमारे दस साल के हुकूमत में कोई दंगा फसाद नहीं था सभी अमन के साथ थे किस प्रकार से किस प्रकार से हमने आपके बच्चों के लिए रेजिडेंशियल स्कूल खोले हैं ये आपके सामने है किस प्रकार से हमने पैसे अकली बहबूदी के लिए खर्च किया है ये आपके सामने है इन तमाम चीजों के मद्देनजर मैं आपको प्रामिस करता हूं मैं आपको यकीन दिलवाता हूं बीआरएस एक सेक्युलर पार्टी है और हमेशा सेक्युलर पार्टी रहेगा यहां से अगर आप गलती से अगर आप किसी वह में जाके कांग्रेस को वोट दिए तो यहां बीजेपी एमपी जीत जाएंगे बीजेपी एमपी जीतना हमारे लिए अच्छा नहीं है इस रियासत के लिए अच्छा नहीं है इसलिए मैं आप तमाम लोगों से अदबन गुजारिश करता हूं कि जरूर श्रीनिवास रेड्डी साहब को जिताइए ये सेक्युलर आदमी है सोदर लारा यह बीजेपी कांग्रेस नक्का माटा जबता बीजेपी और कांग्रेस बीआरएस बीजेपी की बीटी टी వీడు వాని కంటాడు వాడు వీని కంటాడు కానీ మన భువనగిరిలో ఏం జరిగింది భువనగిరి మున్సిపాలిటీలో బీజేపీ కాంగ్రెస్ ఇద్దరు కలిసి బీఆర్ఎస్ మున్సి మున్సిపల్ చైర్మన్ తీసేసి ఇవాళ అక్కడ కాంగ్రెస్ మున్సిపల్ చైర్మన్ బీజేపీ వైస్ చైర్మన్ ఇది జరుగుతూ ఉంది కాబట్టి మీ అందరినీ కోరుతా ఉన్నా ఈ రెండు పార్టీలు ఏకమై ప్రాంతీయ పార్టీని దెబ్బతీసి ఇక్కడ వాళ్ళ ప్రాబల్యం ఎత్తుకునే ప్రయత్నం చేస్తా ఉన్నారు ఈ ముఖ్యమంత్రి ఏమయా ముఖ్యమంత్రి నువ్వు చేస్తలేవు అమలంటే కేసీఆర్ నీ గుడ్లు వీకి గోటిలాడుకుంటా కేసీఆర్ నీ పేగులు వీకి నేను మెడలేసుకుంటా నీ ముడి మీద ఉన్న షెడ్డి గుంతుకుంటా నేను